खांसी होता है? बोलो खांसी होता है? हाँ, कै दिन से होता है? 4-5 दिन से? माथा दुखाता है बुआ? माथा दुखाता है ये? हाँ ना, ज्यादा होता है, बुखार तो नहीं है। बैठाइए ना, बैठाइए। हेलो हटो कथी तो करो चीज देखो। आइते खाना खाई है? खाना खा लो? हाँ, खाना खाई हो? क्या खाई है? क्या खाई है? दाल भात। पढ़ती हो? पढ़ने आता है? ABCD आता है पढ़ने? पढ़ो तो, पढ़ो ना। नाम नाम करके बता। सलाम। घर कहाँ है तुम्हारा? घर कहाँ होता था? हाँ, रसास हो? नीचे ये रखो तो दाल के चाहिए। बहन बदमाशी करेगी? देखो आ रहे हैं, रुक जा। बता टिप दिया। चावल ना खिलाइए। चावल बिना ना रहता है, रोटी ना खाता रहता है। अब यो खाया है चावल दाल खाया है पानी जब बढ़िया से खा दिया। कैसे जल्दी सुधार होगा से पहले बोल दीजिए। चावल ना दीजिएगा, गर्म पानी दीजिएगा। गर्म पानी ना दीजिए, उसमें पानी करके। सर्दी लेकिन बहुत है। हाँ तो लिख दिए हैं ना। एक टाइम चावल में ना